बरसाने की गलियों में जहां हर कोना प्रेम की खुशबू से महकता था, वहीं जन्मी थी एक ऐसी कहानी जिसे आज भी दुनिया अनंत प्रेम के नाम से याद करती है। राधा और कृष्ण की कहानी। राधा बरसाने की सबसे सुंदर और मासूम लड़की, जिसकी आंखों में भोलापन था और होठों पर मुस्कान, और कृष्ण नंदलाल, जिनकी बांसुरी की तान सुनकर पूरा वृंदावन ठहर जाता था। दोनों की पहली मुलाकात तालाब के किनारे हुई। राधा ने हंसते हुए कहा, कृष्ण, ये बांसुरी हमेशा तुम्हारे होठों पर क्यों रहती है? कृष्ण मुस्कराए, क्योंकि जब तुम पास नहीं होती तो यही मुझे तुम्हारी याद दिलाती है। वो हंसी और उस हंसी में जैसे पूरा संसार समा गया। दिन बीतते गए, कभी दोनों गोपियों संग रास रचाते, कभी जंगल में मोर पंखों के बीच नाचते। बरसात की बूंदें जब गिरी, राधा और कृष्ण ने पेड़ की छांव तले भीगते हुए एक दूसरे की आंखों में वो प्रेम देखा जो शब्दों से कहीं ज्यादा गहरा था। राधा ने धीरे से कहा, कृष्ण, अगर एक दिन तुम मुझसे दूर हो गए तो? कृष्ण ने उसकी आंखों में देखते हुए मुस्कुराकर कहा, राधा, मैं दूर जाऊंगा, पर तेरे दिल से कभी जुदा नहीं हो पाऊंगा। उस पल में राधा ने पूरी दुनिया भुलाकर सिर्फ कृष्ण को अपना लिया। लेकिन हर प्रेम कहानी की तरह इनकी कहानी भी समय की कसौटी पर आनी थी। कृष्ण को मथुरा जाना पड़ा, कंस का अंत करने के लिए। राधा ने आंसुओं में डूबी आंखों से बस इतना पूछा, क्या लौट आओगे? कृष्ण चुप रहे। उनकी खामोशी ही उत्तर थी। राधा समझ गई कि उनका कृष्ण अब सिर्फ उसका नहीं, पूरे संसार का है। वक्त बीता, मथुरा, द्वारका, सबने कृष्ण को देखा, पर बरसाने की गलियां खाली हो गईं। राधा हर दिन उसी तालाब किनारे बैठती, बांसुरी की आवाज ढूंढती, पर अब सन्नाटा ही उसका साथी था। कभी कभी लोग कहते, राधा पागल हो गई है, वो कृष्ण से बातें करती है, पर वो जानती थी कृष्ण कहीं ना कहीं अब भी उसकी धड़कनों में है। और एक दिन जब सूरज ढल रहा था, राधा ने आंखें बंद की, मुस्कुराकर बस इतना कहा, कृष्ण, अब मुझे मिलने आने की जरूरत नहीं, मैं ही आ रही हूं। उस रात राधा इस संसार से विदा हो गई। कृष्ण दूर द्वारका में बैठे अचानक रो पड़े, क्योंकि राधा और कृष्ण का प्रेम भले ही अधूरा रहा, पर उनका रिश्ता हमेशा हमेशा के लिए अमर हो गया। कभी कभी मोहब्बत पूरी नहीं होती, लेकिन अधूरी मोहब्बत ही सबसे सुंदर होती है। राधा और कृष्ण की तरह, जिनका नाम आज भी एक दूसरे के बिना अधूरा लगता है।